तरबूज को फ्रीज में क्यों नहीं रखना चाहिए? गर्मियों के मौसम में तरबूज, खरबूज और कई अन्य फलों का सेवन करना स्वास्थ्य के लिए अच्छा माना गया है, क्योंकि ये शरीर में पानी की कमी को पूरा करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं तरबूज को फ्रीज में नहीं रखना चाहिए? गलत तरीके से स्टोर करके अगर इसे रखा जाए तो आपके बीमार होने का कारण भी बन सकता है। इसलिए आपको इसे ताज़ा ही खाना चाहिए, काट कर फ्रीज में नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से इसमें मौजूद पौष्टिक तत्व धीरे धीरे कम होने लगते हैं। काट कर फ्रीज में रखेंगे तो इससे फूड पॉइजनिंग होने का भी खतरा रहता है। तरबूज में वैसे बैक्टीरिया उत्पन्न होना शुरू हो जाते हैं जो पेट के लिए हानिकारक होते हैं। गर्मी के मौसम में तरबूज को मटके के पानी में भिगोकर रखना चाहिए, जिससे तरबूज के अंदर मौजूद गर्माहट खत्म हो जाती है और उससे किसी पौष्टिक तत्व पर भी प्रभाव नहीं पड़ता है।